स्टूडेंट्स एंड वेलकम बैक। आज के सेशन में बच्चों हम जो चैप्टर हमारा पढ़ रहे थे हार्वेस्टिंग रेन, उसी के एक्सरसाइज पार्ट को देखेंगे। लास्ट सेशन में हमने ग्रामर पोर्शन शुरू कर दिया था, तो उसी को आज हम आगे बढ़ाते हुए उसके बारे में और कुछ जानकारी हासिल करेंगे। आइए पढ़ते हैं ग्रामर पोर्शन ऑफ द चैप्टर हार्वेस्टिंग रेन। तो बच्चों हमने पिछले सेशन में पढ़ा था पार्टिसिपल्स यूज्ड एज एडजेक्टिव्स। पार्टिसिपल्स जिनका की यूज एडजेक्टिव्स के तौर पे होता है, उनके बारे में हमने पढ़ा था कि किस तरह से प्रेजेंट पार्टिसिपल में वर्ब के साथ आईएनजी लगता है, और अगर पास्ट पार्टिसिपल हो तो वर्ब के साथ ईडी या ईएन लगाने से वो एडजेक्टिव बन जाते हैं। हमने एक्सरसाइज इसके एग्जांपल्स भी देखे थे बहुत सारे। आइए अब इसके आगे पढ़ते हैं। पास्ट पार्टिसिपल्स व्हेन यूज्ड एज एडजेक्टिव्स कैन बी फाउंड इन फ्रेजेस सच एज द फॉलोइंग। तो पास्ट पार्टिसिपल्स जब एडजेक्टिव्स के तौर पे यूज होते हैं तो वो फ्रेजेस में इस्तेमाल होते हैं। तो किस तरह के फ्रेजेस होते हैं वो देखते हैं। अ ब्रोकन लेग, अ नोन फैक्ट, अ क्लोज्ड डोर, अ लॉक्ड डोर, अ क्राउडेड बस, an injured soldier, an air-conditioned building, a broken promise, a married woman, an educated person, a used car, a sealed envelope। तो आप देख सकते हैं इसमें कि सारे जितने भी वर्ब्स हैं उनके साथ जैसे कि en, ed है ना, और इस तरह से वर्ड्स का यूज हुआ है en या फिर ed लगा के। अब आइए आगे बढ़ते हैं। एन एडवर्ब कैन बी प्लेस्ड बिफोर पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव्स, यानी कि पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव्स के पहले एडवर्ब को भी रख सकते हैं। जैसे कि अ वेल नोन फैक्ट, ठीक है ना, अ वेल बिहेव्ड चाइल्ड, अ क्लोजली वॉच्ड एक्सपेरिमेंट, अ वेल ड्रेस्ड वुमन, अ वेल एजुकेटेड पर्सन, अ स्लाइटली यूज्ड बुक, closely related languages and a highly paid actor। तो यहाँ पे verbs कौन कौन से हुए? known, behaved, watched, dressed, educated, used, related and paid। all these are adjectives, past participles के जो adjective forms है। और adverb जैसे well, closely, slightly, highly, all these are adverb। difference between almost and nearly। ऑलमोस्ट और नियरली ये जो वर्ड्स हैं उनके बीच में डिफरेंस क्या है ये बताएंगे। ऑलमोस्ट एंड नियरली हैव सिमिलर मीनिंग्स। इनकी जो है लगभग सेम मीनिंग्स ही होते हैं। दे आर बोथ यूज्ड टू एक्सप्रेस आइडियाज कनेक्टेड विद प्रोग्रेस, मेजरमेंट और काउंटिंग। ये हम जहाँ पे यूज करते हैं वो एक्सप्रेस करने के लिए, बताने के लिए होता है। आइडियाज कनेक्टेड विद प्रोग्रेस, ऐसे आइडियाज जो कि प्रोग्रेस के साथ, या फिर मेजरमेंट हम जो नाप तोल करते हैं उसके साथ, या फिर काउंटिंग गिनने के साथ जो है संबंधित आइडियाज होते हैं। ही स्लिप्ड एंड ऑलमोस्ट फेल टू द ग्राउंड। वो स्लिप हो गया, फिसल गया और करीब करीब गिर गया जमीन पे। और ही स्लिप्ड एंड नियरली फेल टू द ग्राउंड। तो ही बात वही है, ऑलमोस्ट और नियरली हम किसी भी वर्ड का इसमें यूज कर सकते हैं। डिनर इज ऑलमोस्ट नियरली रेडी। तो यहाँ पे भी दोनों शब्दों का इस्तेमाल कर लिया हमने। डिनर विल सून बी रेडी, यानी कि बहुत जल्दी ही डिनर तैयार हो जाएगा। समटाइम्स ऑलमोस्ट शोज मोर नियरनेस देन नियरली। कभी कभी ऑलमोस्ट जो है वो ज्यादा नजदीकी दिखाता है नियरली से। नियरली से ज्यादा नजदीकी ऑलमोस्ट में होती है। कंपेयर, देखिए इसमें कंपेरिजन दिया हुआ है, तुलना। इट इज नियरली 12 o'clock, यानी कि परहैप्स 11:45, ठीक है ना। अगर हम कहते हैं कि इट इज नियरली 12 o'clock तो इसका मतलब होगा कि 11:15 भी हो सकता है। और इट इज ऑलमोस्ट 12 o'clock तो ऑलमोस्ट यानी कि वो ज्यादा करीब होगा, यानी कि 11:55 या 11:57 होगा तो हम कहेंगे ऑलमोस्ट 12 o'clock, ठीक है ना। नियरली कैन बी यूज्ड विथ वेरी एंड प्रिटी। तो नियरली का यूज जो है वेरी और प्रिटी के साथ भी होता है। ऑलमोस्ट कैन बी यूज्ड विद वेरी एंड प्रिटी। इसी तरह से ऑलमोस्ट, अच्छा, ऑलमोस्ट कैन नॉट बी यूज्ड विद वेरी एंड प्रिटी। तो नियरली का यूज वेरी और प्रिटी के साथ हो सकता है, लेकिन ऑलमोस्ट का नहीं हो सकता। आई हैव प्रेटी नियरली फिनिश्ड, नॉट आई हैव प्रेटी ऑलमोस्ट फिनिश्ड। तो अगर हम प्रेटी ऑलमोस्ट फिनिश्ड लिखेंगे तो गलत होगा। प्रेटी नियरली फिनिश्ड इज करेक्ट सेंटेंस।
नियरली सजेस्ट प्रोग्रेस टुवर्ड्स द गोल। नियरली जो है ये बताता है हमारा कोई गोल होता है, कोई उद्देश्य होता है, उसकी तरफ हमारा प्रोग्रेस यानी कि जो सफलता है वो दिखाती है। ऑलमोस्ट सजेस्ट आइडियाज सच एज सिमिलैरिटी, जबकि ऑलमोस्ट जो है आइडिया बताता है सिमिलैरिटी के आइडिया, यानी कि जो बहुत ही एक जैसे होते हैं। ही इज ऑलमोस्ट लाइक अ फादर टू मी, यानी कि वो नॉट ही इज नियरली लाइक अ फादर टू मी। हम ऐसा नहीं बोलते कि नियरली लाइक अ फादर, हम बोलेंगे ऑलमोस्ट लाइक, यानी कि मेरे पिता जैसा है वो। शी हैज अ गुड एक्सेंट, शी ऑलमोस्ट साउंड्स अमेरिकन, तो उसका एक्सेंट बहुत अच्छा है, वो जो है अमेरिकन की तरह साउंड करती है, यानी कि वो इतना अच्छा इंग्लिश बोलती है। ऑलमोस्ट इज नेवर यूज्ड विद अ नेगेटिव, ऑलमोस्ट का यूज कभी भी नकारात्मक सेंटेंसेस में हम नहीं करते। यू कुड से A is almost as good as B, तो आप ऐसा तो कह सकते हैं कि A is almost as good as B, A उतना ही अच्छा है जितना कि B, और A is nearly as good as B, या फिर A is nearly as good as B भी हम बोल सकते हैं, but you can't say A is almost not as good as B, तो आप इस तरह का सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस नहीं बोल सकते। Nearly is not normally used before negative words like never, nobody, nothing, any, etc. तो नियरली का जो उपयोग है वो हम नॉर्मली नहीं करते हैं नेगेटिव वर्ड्स के साथ, जैसे कि नेवर, नोबडी, नथिंग, एनी के साथ। इंस्टेड वी यूज ऑलमोस्ट और हार्डली विथ एवर, एनीबडी, एनीथिंग, एटसेट्रा। उसकी बजाय हम क्या करते हैं, ऑलमोस्ट या हार्डली का यूज करते हैं इन सारे शब्दों के साथ, एवर, एनीबडी या एनीथिंग के साथ। द स्पीकर सेड ऑलमोस्ट नथिंग, यानी कि स्पीकर ने ऑलमोस्ट कुछ भी नहीं कहा। और द स्पीकर सेड हार्डली एनीथिंग, तो ये भी हम कह सकते हैं द स्पीकर सेड ओनली अ फ्यू वर्ड्स ऑफ लिटिल इंपॉर्टेंस, तो उसने काफी कम शब्द बोले। नॉट द स्पीकर सेड नियरली नथिंग, ऐसा नहीं बोलते। ऑलमोस्ट नोबडी केम, यानी कि कोई करीब करीब कोई भी नहीं आया, या फिर और हार्डली एनीबडी केम, ऐसा लिख सकते हैं। नॉट नियरली नोबडी केम, ऐसा नहीं लिखेंगे। अब देखिए, fill in the blanks with the correct participle present or past of the verb given in brackets. ब्रैकेट्स में जो वर्ड लिखे हैं उसका हमें क्या लिखना है, पार्टिसिपल लिखना है, प्रेजेंट हो या पास्ट हो, जो भी वहां पे सेंटेंस में करेक्ट बैठेगा। वन हैज बीन डन फॉर यू, देखिए एक किया हुआ है, आई वॉज बोर्ड ड्यूरिंग द मूवी एंड फेल asleep। देखिए अगर वॉज, वर ऐसा कुछ लिखा हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है कि आपका पास्ट पार्टिसिपल लगेगा। आफ्टर वॉशिंग क्लोथ्स फॉर 2 hours आई फेल्ट, अब देखिए फेल्ट आ गया है, यानी कि कपड़े 2 घंटा धोने के बाद मुझे, आई फेल्ट टायर्ड, टायर्ड लिखा है तो टायर्ड, आई फेल्ट टायर्ड, मुझे थकान महसूस हुई। लास्ट नाइट, फिर से हमारा पास्ट टेंस का सेंटेंस है, लास्ट नाइट आई सॉ एन इंटरेस्टिंग मूवी, तो यहाँ पे इंटरेस्ट है तो इंटरेस्टिंग, इंटरेस्टेड मूवी गलत हो जाएगा, इंटरेस्टिंग मूवी। आई डिडंट एंजॉय वॉचिंग गॉडजिला, मुझे गॉडजिला देखना पसंद नहीं आया। इट वॉज अ फ्राइटनिंग मूवी, वो कैसे मूवी थी, फ्राइटनिंग, डराने वाली। आप ये बात याद रखिएगा कि हम इसे एज एन एडजेक्टिव यूज कर रहे हैं, ठीक है ना। माई फ्रेंड वॉज सरप्राइज्ड व्हेन ही सॉ पीपल वेयरिंग स्वेटर्स इन जून इन शिमला, मेरा दोस्त सरप्राइज्ड हो गया जब उसने जून के महीने में शिमला में लोगों को स्वेटर पहने हुए देखा। लर्निंग अ न्यू लैंग्वेज इज समटाइम्स वेरी फ्रस्ट्रेटिंग, फ्रस्ट्रेट लिखा है तो फ्रस्ट्रेटिंग, नई भाषा सीखना कई बार बहुत ही फ्रस्ट्रेट कर देता है, हम झुंझला जाते हैं। आपको भी कई बार होता होगा, इंग्लिश इज अ न्यू लैंग्वेज है ना, आपके लिए अलग भाषा है, तो ये पढ़ते पढ़ते कई बार आपको ग्रामर सेक्शन में खास करके समझ में नहीं आता होगा, तो दैट इज व्हाई इट इज अ फ्रस्ट्रेटिंग थिंग। The children were excited, excited है तो excited to see the tigers at the circus, बच्चे सर्कस में टाइगर्स को देखे उत्साहित हो गए, एक्साइटेड हो गए। Fill in the blanks with an appropriate past participle, तो past participle के साथ इसको blanks को fill करना है। I can't go to the library because the doctor is locked, अब देखिए यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं दिए गए हैं, हमें अपने आप से ही करना है। मैं लाइब्रेरी नहीं जा सका क्योंकि दरवाजा लॉक था। वेयर इज द गोलघर सिचुएटेड, अब यहाँ पे हम सिचुएटेड ही परफेक्ट होगा कि गोलघर कहाँ पे स्थित है। लास्ट नाइट आई स्लेप्ट ओनली फॉर 5 hours, पिछली रात में सिर्फ 5 घंटे सोई। आई एम सो एग्जॉस्टेड टुडे, तो मैं आज बहुत ज्यादा एग्जॉस्टेड हूँ यानी थक गई हूँ। माई रूम इजंट एयर कंडीशन,
सो इट्स हॉट इन द समर। तो मेरा रूम जो है एयर कंडीशन नहीं है, वहां पे एसी नहीं लगा है, इसलिए गर्मियों में बहुत ही, समर्स में बहुत गर्म हो जाता है। आई हैव 2 सिस्टर्स, मेरी 2 बहनें हैं। वन इज सिंगल, एक सिंगल है, सिंगल यानी कि अनमैरिड है। द अदर इज मैरिड। अब देखिए सिंगल है तो दूसरे में क्या लिखेंगे हम, मैरिड। द अदर इज मैरिड। अनुज वॉजंट बॉर्न इन पटना, अनुज का जन्म पटना में नहीं हुआ था। ही केम हियर व्हेन ही वाज 6 years old, वो यहाँ पे जब 6 वर्ष का था तब आया। मैनी मूवीज आर मेड इन बॉलीवुड, बॉलीवुड में कई सारी मूवीज क्या होती हैं, बनती हैं, इसलिए हमने मेड लिखा। अब देख सकते हैं कि पास्ट पार्टिसिपल का यूज कर रहे हैं हम सब में। विच डायरेक्टर वॉज इन्वॉल्व इन मेकिंग द मूवी, मूवी बनाने में कौन सा डायरेक्टर, कौन सा निर्देशक इन्वॉल्व था। आर स्कूल बस इज ऑलवेज लेट। चिल्ड्रेन शुडंट बी अलाउड टू वॉच मूवीज लेट एट नाइट, यानी कि बच्चों को रात को देर तक फिल्म देखने के लिए अलाउ नहीं करना चाहिए। मनोज वाजपेयी इज अ वेल नोन एक्टर। तो इस तरह से हमने ये कुछ एक्सरसाइज देखी। अब आइए और भी कुछ चीजें हैं जिसको हम जानते हैं। तो सबसे पहले देखते स्टार्ट करते हैं हम वर्ड स्टडी की एक्सरसाइज से। पिक आउट फ्रॉम द टेक्स्ट द वर्ड्स विच आर अपोजिट इन मीनिंग टू द फॉलोइंग वर्ड्स। यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं, इसके अपोजिट शब्द जो है विलोम शब्द हमको टेक्स्ट से लेने हैं। प्लेंटी, शॉर्टेज। प्लेंटी यानी कि बहुत सारा जब होता है तो प्लेंटी, शॉर्टेज यानी कमी। वेट, ड्राई, वेट यानी कि गीला, ड्राई सूखा। एम्प्टी, फिल्ड, एम्प्टी खाली और फिल्ड भरा हुआ। ऑलवेज, समटाइम्स, ऑलवेज यानी हमेशा, समटाइम्स यानी कभी कभी। लॉस्ट, फाउंड, लॉस्ट यानी जो चीज गुम जाती है, गुम गया। फाउंड यानी मिल गया। यूज दीज वर्ड्स इन योर ओन सेंटेंसेस। अब ये जो शब्द है हमको इसको अपने जो है सेंटेंस में बताना है। शॉर्टेज, पहला शब्द है शॉर्टेज। आई हैव शॉर्टेज ऑफ मनी राइट नाउ, यानी कि मेरे पास अभी पैसों की कमी है। ठीक है, शॉर्टेज यानी क्या होता है, कमी। थ्रिलिंग यानी कि बहुत ही रोमांचक, जिसमें बहुत खुशी मिलती है। तो क्लाइंब ऑन द हिल वाज अ थ्रिलिंग एक्सपीरियंस फॉर मी, यानी पर्वत पर चढ़ना, पहाड़ पर चढ़ना मेरे लिए बहुत ही थ्रिलिंग, बहुत ही आनंददायक और रोमांचक एक्सपीरियंस था। एक्सपीरियंस, यू मस्ट एक्सपीरियंस क्लाइंबिंग ऑन अ हिल, यानी अनुभव होता है इसका मतलब कि तुम्हें जो है अनुभव करना चाहिए पहाड़ पर चढ़ने का। ग्राउंड वाटर यानी कि जो पानी जमीन के नीचे होता है। ग्राउंड वाटर बिकम्स ऑलमोस्ट ड्राई इन द समर सीजन, गर्मियों के मौसम में, गर्मी के मौसम में जो ग्राउंड वाटर होता है वो जो है ऑलमोस्ट सूख जाता है। अब देखिए लेट्स टॉक, नो वाटर नो लाइफ। इस जो है हेडिंग पे हमें कुछ संवाद लिखना है, कुछ कन्वर्सेशन लिखना है। ठीक है ना, आप कन्वर्सेशन किस तरह से करोगे फ्रेंड्स के साथ, आप इसे समझ सकते हो। पिंकी इज सेइंग इट इज राइटली सेड दैट नो वाटर नो लाइफ। तो वो कहती है कि सही कहा गया है कि बिना पानी के जीवन नहीं है। रोहित कहता है यस यू आर राइट, विदाउट वाटर वी कांट सर्वाइव। रोहित कहता है कि हाँ तुम सही कह रही हो, बिना पानी के हम जिंदा नहीं रह सकते। देन मीना सेज नो वाटर मीन्स डेथ ऑफ ऑल द लिविंग क्रिएचर्स। तो वो कहती है कि पानी के ना होने का मतलब है कि जितने भी जीवित क्रिएचर्स है, जीवित प्राणी है, सबकी मृत्यु। पवन से सो वी शुड सेव एवरी ड्रॉप ऑफ वाटर। तो हमें हर एक पानी के बूंद को बचाना चाहिए। तो इस तरह से हमने छोटा सा एक कन्वर्सेशन देखा। और सीधे एक्टिविटी, लिस्ट सम वेज टू सेव वाटर। कुछ तरीके लिखने हैं जिससे कि आप पानी बचा सकते हैं। वाटर कुड बी सेव्ड इफ वी पे अटेंशन टुवर्ड्स इट। अगर हम पानी की तरफ ध्यान दें तो हम पानी बचा सकते हैं। व्हाइल टेकिंग बाथ वी शुड नॉट लेट द वाटर रन थ्रू द टैप शावर कंटिन्यूअसली। तो जब हम नहा रहे होते हैं उस वक्त हमें ध्यान देना चाहिए होता है कि पानी जो है टैप यानी कि नल से या फिर शावर से अगर आप नहा रहे हो तो लगातार बहता ना रहे। बेहतर तो होगा कि आप शावर का इस्तेमाल ना करके मग का और जो है बाल्टी का इस्तेमाल करें। वी शुड स्टोर वाटर इन बकेट्स एंड देन टेक बाथ। तो हमें बाल्टी में पानी को जो है रखना चाहिए और फिर नहाना चाहिए। वही बात जो मैंने अभी बोली। सेम इज द केस विद ब्रशिंग आवर टीथ। और इसी तरह से हमें जो है जब हम दांत अपने ब्रश करते हैं तब भी वही चीज करनी चाहिए। वी शुड टेक वाटर इन अ मग और स्मॉल बकेट व्हाइल ब्रशिंग। हमें नल खोल के जो है
ब्रश नहीं करना चाहिए, एक मग में या फिर एक छोटी सी बाल्टी में पानी लेके ब्रश करना चाहिए। वी शुड ऑल्सो सेव रेन वाटर इफ नेसेसरी, और अगर जरूरी है तो हमें बारिश का पानी भी बचा के रखना चाहिए, उसको भी सेव करना चाहिए। तो बच्चों इस तरह से आज हमने कई सारी एक्सरसाइजेस देखी है, पास्ट पार्टिसिपल, प्रेजेंट पार्टिसिपल को समझा है। तो ये सारी चीजें आज जितनी बताई गई है उसको अच्छी तरह से फिर से पढ़िएगा, और अगर इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम तो यू कैन आस्क योर क्वेरीज इन द आस्क ऐप। आस्क ऐप के थ्रू आप अपने सारे सवाल जो है पूछ सकते हैं। आज का सेशन यही फिनिश करती हूँ। नेक्स्ट सेशन में फिर से इसी चैप्टर के लास्ट पार्ट के साथ मिलूंगी। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। हैव अ नाइस डे। थैंक यू एंड बाय।